हे गाइस, टॉक टू सेशन में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए एसएससी सेशल 10+2 मतलब 12 पास जो वैकेंसी निकली हुई उसके बारे में जानकारी लेकर आया हूँ। उसमें उसके फॉर्म कब से अप्लाई हो रहे हैं, क्या एज लिमिट मांगी गई है, क्या क्वालिफिकेशन मांगी है, कौन सी टाइपिंग मांगी गई है, तो सारी जानकारी मैं आपके लिए लेके आया हूँ। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। आपको कोई भी दिक्कत है कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों, जैसे उन्हें भी पता चलो वो भी इसका फॉर्म जरूर अप्लाई कर सकें। और सबसे पहले क्या करना है, आपको SSC.NET की वेबसाइट को ओपन करना है। उसके बाद अगर आप मोबाइल में खोल रहे हैं तो आपको डेस्कटॉप ऐप को अनेबल कर लेना है। उसके बाद आपको जो नोटिफिकेशन देख सकते हैं आप, नोटिस ऑफ एग्जामिनेशन, इस नोटिस के PDF को आपको ओपन कर लेना है। डाउनलोड हो रहा है। उसके बाद आप सबसे पहले आपको जो ओपन कर लेना है, उसके बाद आप अपन देख लेते हैं इसके फॉर्म स्टार्ट कब से होते हैं। इसके फॉर्म आज से ही स्टार्ट हो चुके हैं। इस फॉर्म की स्टार्टिंग देता है 3 दिसंबर 2019 से 10 जनवरी 2020 के बीच में आपके फॉर्म अप्लाई करने की डेट दी गई है। और उसकी लास्ट और उसकी आप देख सकते हैं फीस की पेमेंट की डेट दी गई है 12 जनवरी 2020। फॉर्म चालान के थ्रू पे करना चाहते हैं तो आपका 14 जनवरी 2020 तक आप इसका फॉर्म का चालान मतलब चालान से इसका पेमेंट कर सकते हैं। दूसरी बात देख लेते हैं इसका फॉर्म मतलब इसका पेपर फर्स्ट का डेट कंप्यूटर की डेट दी गई है तो आपकी इसकी 16 मार्च 2020 से 27 मार्च 2020 के बीच में आपका पेपर फर्स्ट हो जाएगा। और दूसरे पेपर के बारे में भी डेट दी गई है, ये टेंटेटिव डेट है, ये एग्जैक्ट डेट नहीं है, ये डेट बदली भी जा सकती हैं। ये देख सकते हैं डेस्क्रिप्टिव पेपर आपका 28 जून 2020 को होगा। पर देखा जा रहा है कि SSC अब अपना शेड्यूल जो टाइम पीरियड उसने दे दिया उसका 1-2 दिन ही ऊपर नीचे जाता, नहीं तो वो अपना मतलब टाइम पर ही सारे कार्य कर रहा है। अगर आप पे स्केल के बारे में बात करें तो इसमें देख सकते हैं लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए और जूनियर सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए तो 19,900 से 23,200 पे स्केल रहेगा आपका। पोस्टल असिस्टेंट और सॉर्टिंग असिस्टेंट के लिए आपको 25,500 से 81,100 तक पे स्केल रहेगा। डाटा एंट्री ऑपर DO के लिए 25,500 से 21,100 के बीच में रहेगा। और डाटा एंट्री ऑपर ग्रेड A की पोस्ट के लिए भी आपका 25,500 से 81,100 के बीच में आपका वेतन रहेगा। आप देख सकते हैं अगर आप में कोई डिसेबिलिटी है तो भी आप इसका फॉर्म जरूर अप्लाई कर सकते हैं। देख लीजिए आप, अगर आप देख सकते हैं आप ये डिसेबिलिटी हो तो आप इसका फॉर्म जरूर अप्लाई कीजिए। देख सकते हैं आप ये ब्लाइंडनेस, लो डिवीजन, डीफ एंड हाफ ऑफ हियरिंग वगैरह आप देख सकते हैं। डिसेबिलिटी है तो भी आप इसका फॉर्म जरूर अप्लाई कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात निकलती आती है इसमें एज लिमिट क्या मांगी गई है, तो इसमें एज लिमिट मांगी है 18 से 27 साल है। और आपकी एज 1 जनवरी 2020 को 18 हो जाती है या 27 के नीचे रहती है तो आप इसका फॉर्म जरूर अप्लाई कर सकते हैं। इसकी एज कब से कैलकुलेट हो रही है ये भी देखा जाए, आपकी 2 जनवरी 1997 से 1 जनवरी 2002 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ है तो आप इसका फॉर्म जरूर अप्लाई कर सकते हैं। और आपको SC ST OBC वगैरह PWD OBC SC ST एक्स सर्विसमैन को अलग से मतलब उनका रिजर्वेशन उनके हिसाब से दिया जाएगा। देख सकते हैं आप अपने हिसाब से रिजर्वेशन के हिसाब से आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन में। उसके बाद आपको अगर आप SC ST मतलब उनको तो रिजर्वेशन दिया ही जाएगा। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें तो देख सकते हैं आप, आपकी क्या LDC JSM PA SC DO की पोस्ट के लिए तो आपको 12 स्टैंडर्ड होना चाहिए, मतलब 12 पास होना चाहिए। किसी भी पोस्ट का आप 12 पास कर चुके हो तो आप इसका फॉर्म जरूर अप्लाई कर सकते हैं। पर लेकिन डाटा एंट्री ऑपरेटर DO की ग्रेड A की पोस्ट के लिए आपको क्या है 12 पास तो होना ही चाहिए। उसके साथ आपको साइंस स्ट्रीम मतलब आपके पास मैथ सब्जेक्ट होना अनिवार्य है। आपने साइंस स्ट्रीम से 12 पास की हो और मैथ सब्जेक्ट आपका होना अनिवार्य है किसी बोर्ड से, तो आप इसका मतलब डाटा एंट्री ऑपरेटर का भी फॉर्म भर सकते हैं। उसमें क्या एक ऑप्शन आता है DO, क्या आप DO के लिए पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं तो आपको उस पर यस पर क्लिक करना है तो आप उसके लिए एप्लीकेशन, अगर आप इस कट ऑफ में आ जाएंगे तो आपको ये पोस्ट मिल सकती है। देख लेते हैं अपन इसमें देख सकते हैं आप हाउ टू अप्लाई। आप SSC.NET की वेबसाइट पर जाके आप अगर आप पहले से रजिस्ट्रेशन है तो आप लॉगिन करके सीधे रजिस्टर कर सकते हैं, नहीं तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके आपको अप्लाई कर देना फॉर्म। और फॉर्म की लास्ट डेट रखी गई है 10 जनवरी 2020 को आपकी लास्ट डेट है। और ये शायद आपको एक बात और बताऊँ, ये आपकी शायद शाम के 5 बजे तक ही चलती है लास्ट डेट। अगर आपकी जैसे 10 जनवरी को ये 5 बजे तक आप फॉर्म भर सकते हैं, 5 बजे के आप बाद आप इसका फॉर्म नहीं भर सकते हैं। और इसमें आप दे देते हैं इसमें फ़ीस कितनी मांगी गई है, तो आपको फ़ीस मांगी गई है इसमें 100 रुपये। जनरल OBC वालों के लिए 100 रुपये रखी गई है
आप किसी से भी पेमेंट कर सकते हैं, भीम, यूपीआई, नेट बैंकिंग, वीजा कार्ड, मास्टर कार्ड, रुपया कार्ड, डेबिट कार्ड, किसी से भी पेमेंट कर सकते हैं। और वुमेन कैंडिडेट एंड कैंडिडेट बिलोंगिंग टू सचल कार्ड, मतलब SC ST, डिसेबिलिटी, एक्स सर्विसमैन वालों के लिए कोई फीस नहीं रखी गई, 0 फीस है इसकी। आपकी फ़ीस पे करने की, अगर आप ऑनलाइन फ़ीस पे करते हैं तो आपके पास 12 जनवरी 2020 तक आप ऑनलाइन फ़ीस पे कर सकते हैं। आप चालान के थ्रू पेमेंट करते हैं तो आपको 14 जनवरी 2020 तक आप इसका चालान भर सकते हैं। और आपको अपने फॉर्म, एप्लीकेशन फॉर्म पर आपको देख लेना है डाउनलोड करके, आपका फ़ीस इनकम्प्लीट बता तो आपकी फ़ीस नहीं कंप्लीट नहीं हुआ। आपको पेमेंट स्टेटस पर जाकर आप देख भी सकते हैं क्या मेरी फ़ीस सबमिट हुई है या नहीं हुई है। अगर आपका फ़ीस सबमिट नहीं हुई तो आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ये लिखिए आप समझिए रिजेक्टेड हो जाएगा आपका। आप देख सकते हैं आप कौन से सेंटर से आप अपना फॉर्म भरना चाहते हैं, उस सेंटर में ही आपका ये सेंटर दिए गए हैं जिसमें आपको चुन सकते हैं। और आपका टीयर 1 का पेपर होगा जो आप इन सेंटरों में ही होगा। जैसे आप CR रीजन से भरते हैं फॉर्म तो आपको ये सेंटर देंगे, इन सेंटर को आप चुन सकते हैं और यहाँ आप अपना पेपर दे सकते हैं। मतलब पहला पेपर आपका इन दोनों, आपको 3 या 5 सेंटर मिलेंगे, वहाँ आपको चुनने होंगे सेंटर। उसी सेंटर में आपका पेपर टीयर 1 का पेपर हो जाएगा। आपका ये 3 स्टेजों में पेपर कंप्लीट होता है। आपकी ज्वाइनिंग 3 स्टेजों में होती है। सबसे पहले आपको कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन टीयर 1 का एग्जाम होता है, उसके बाद आप डेस्कटॉप पेपर होता है, उसके बाद आपकी टाइपिंग स्किल टेस्ट होती है। उसमें क्या है, एक आपकी कंप्यूटर बेस्ड पेपर होता है, उसके नंबर प्लस आपकी डेस्क्रिप्टिव के नंबर जो होती हैं, आपको टाइपिंग केवल क्वालिफाई करना होता है। इन दोनों के नंबर जो कि आपकी जो कट ऑफ बनते हैं, आप कट ऑफ में आ जाते हो तो आपका सिलेक्शन हो जाता है, पर आपको टाइपिंग क्वालिफाई करना भी अनिवार्य है। अब आपकी इसकी टाइपिंग के बारे में, और आपकी टाइपिंग टेस्ट आपको LDC जूनियर सिक्योरिटी असिस्टेंट, पोस्ट एंड सॉर्टिंग असिस्टेंट के लिए टाइपिंग मांगी गई है। आप इसमें टाइपिंग दे लेते हैं क्या क्या है। इसमें टाइपिंग के लिए आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में दी गई है। हिंदी में तो आपको 30 बार पर मिनट टाइपिंग निकालनी है, और इंग्लिश में आपको 35 बार पर मिनट निकालनी है टाइपिंग के लिए। आप अगर टाइपिंग से आपको क्वालिफाई करना अनिवार्य है। आपके इसके टाइपिंग के नंबर तो नहीं मिलेंगे पर आपको क्वालिफाई करना होगा। अगर आप इसकी टाइपिंग 10 मिनट में हिंदी की बड़ी, आप हिंदी चुनते तो आपको 30 वर्ड निकालनी पड़ेगी, अगर आप इंग्लिश चुनते तो आपको 35 वर्ड निकालनी पड़ेगी। और आपको हिंदी में कुछ लोगों में डाउट रहते हैं कि आपको कौन सा फॉन्ट मिलेगा, तो आपको 2 फॉन्ट मिलेंगे। एक तो आपको इनस्क्रिप्ट फॉन्ट मिलता है, आप फॉर्म भरते हैं तभी ऑप्शन आता है जो आप कौन सा मतलब टाइपिंग चुनना चाहते हैं। दूसरा आता है आपका रेमिंगटन गेल, इसको मंगल फॉन्ट भी बोलते हैं। आप चुन सकते हैं आपको जिस फॉन्ट में टाइपिंग आती है, या आप टाइपिंग नहीं सीखे हैं तो भी आप टाइपिंग सीख सकते हैं। आप 2-3 महीने आपकी टाइपिंग दोनों ही कंप्लीट हो सकती है, मतलब एक आपकी अच्छी हो सकती है। आपको टाइपिंग 10 मिनट में 30 वर्ड हिंदी के और 35 वर्ड इंग्लिश के क्लियर करने होंगे, दे सकते हैं आप। अब धीरे धीरे आप इसके कंप्यूटर बेस्ड टीयर 1 के सिलेबस के बारे में, तो इसमें क्या है, इंग्लिश लैंग्वेज से आपके 25 क्वेश्चन आएंगे 50 नंबर के, जनरल इंटेलिजेंस के आपके 25 क्वेश्चन आएंगे 50 नंबर के, और क्वान्टिटेटिव एप्टीट्यूड से आपके 25 क्वेश्चन आएंगे 50 नंबर के, और जनरल अवेयरनेस से आपके 25 क्वेश्चन आएंगे 50 नंबर के। और जो आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएंगे, मल्टीपल चॉइस होंगे, आपके हिंदी होंगे, दोनों लैंग्वेज आएंगे। और सबसे बड़ी दिक्कत रहती है दोस्तों बच्चों को, क्या इसमें नेगेटिव मार्किंग है, तो आप देख सकते हैं देवर भी नेगेटिव मार्किंग 0.50 प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपके 0.50 नंबर काट दिए जाएंगे। इसमें 1/2 की नेगेटिव मार्किंग है, देख सकते हैं आप। और आप कहेंगे तो मैं आपको डिटेल वाइज सिलेबस के बारे में पूरा वीडियो बना दूंगा। इंग्लिश लैंग्वेज कौन कौन से ये हैं, ये जनरल इंटेलिजेंस में ये है, क्वान्टिटेटिव एप्टीट्यूड में ये है, इस सिलेबस के बारे में पूरी जानकारी दे दूंगा, मतलब आपको बता दूंगा मैं। आप पेपर फर्स्ट क्लियर कर लेते हो, आपको डेस्क्रिप्टिव टेस्ट के लिए 100 मार्क्स का पेपर होता है। आप ये पेपर मतलब आपको लिखने के लिए आता है। इसमें क्या आपको लेटर एप्लीकेशन आते हैं 150 से 200 वर्ड एक ऐसे आता है, और लेटर या एप्लीकेशन में से आपको एक रखना, मतलब आपको 2 लिखने पड़ते हैं। आपको 5 या 10 जो चीज़ें आती हैं, आपको इसमें ऑप्शन होता है, आपको एक एक करना पड़ता है दोनों चीज़ें। आपको ये 33% मार्क्स के लिए क्वालिफाई करना होता है सेकंड स्टेज। आपके जो टीयर 1 के और टीयर 2 के दोनों के मार्क्स जो कि आपकी कट ऑफ बनते हैं, आप कट ऑफ में क्लियर कर लेते हैं। और आप अपने LDC वगैरह का इन पोस्टों के लिए जिनके लिए टाइपिंग मांगी होगा उनके लिए आपको टाइपिंग भी क्लियर करना होगा, तभी आपका सिलेक्शन होगा। अगर आप कट ऑफ क्लियर कर लेते हैं, अगर आपकी टाइपिंग क्लियर नहीं होती है तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा। जिसके लिए आपको टाइपिंग भी आना ज़रूरी है। और आपको बस इसी के लिए आपको अप्लाई करने से पहले सारी इंस्ट्रक्शन पढ़ लेनी है। आप अगर एलिजिबल हैं तो आप उसका फॉर्म जरूर भर सकते हैं।
बस इसी यहाँ करके मैंने ये वीडियो बनाया। मेरी वीडियो को पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। आपको कोई भी दिक्कत आएगा, कोई डाउट है तो आप मेरे कमेंट कीजिए, मैं आपको कमेंट का रिप्लाई जरूर दूंगा। मेरे वीडियो को शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद दोस्तों।